देखिए, किसी भी पेट्रोल पंप पे इस बात का पूरा ध्यान रखा जाता है कि हल्की सी भी चिंगारी पैदा ना हो पाए, क्योंकि ऐसा होने पर पूरा का पूरा पेट्रोल पंप जल जाएगा। पर आपने जब भी कभी पेट्रोल पंप पे पेट्रोल डलवाया होगा तो इस तरीके की आवाज आपने जरूर सुनी होगी। पेट्रोल पंप पर जमीन के अंदर टैंक्स बनाए जाते हैं जिसके अंदर पेट्रोल होता है, जिसे मोटर की सहायता से ऊपर खींचकर आपकी गाड़ी में डाला जा रहा होता है। ये आवाज उसी मोटर के चलने की होती है। पर मोटर जो है बिजली से चलने वाली मशीन होती है, और जहाँ बिजली होती है वहाँ स्पार्क हो सकता है, और स्पार्क से पेट्रोल जल जाएगा और पूरे के पूरे पेट्रोल पंप पर आग लग सकती है। तो ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी यूज की जाती है जिसकी वजह से पेट्रोल पंप में आग ही नहीं लगती? कुछ नया सा लाए हैं, प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। पेट्रोल को पंप करने के लिए जिन मोटर का इस्तेमाल किया जाता है, उस मोटर के हर पार्ट को इस तरीके से इंसुलेट किया जाता है कि कोई भी स्पार्क बाहर ना निकल पाए। और इस मोटर को चलाने के लिए जो इलेक्ट्रिक वायर यूज किए जाते हैं वो भी डबल रबर कोटेड होते हैं।